Hello students, I am Vipin Jindal and welcome to my YouTube channel Field Mathematics। जैसे कि हम यहाँ पे परसेंटेज टॉपिक कर रहे थे, उसकी 2 क्लासेस हो चुकी है, बेसिक क्लासेस। तो उसी परसेंटेज टॉपिक को या प्रतिशत को मैं आगे बढ़ाते हुए आज 3rd क्लास अपन कर रहे हैं। तो मैंने बताया था कि मैं सारा यहाँ पे कॉन्सेप्ट बताते हुए चलूँगा, ताकि जब तक हम लोग लास्ट वीडियो करेंगे तब तक पूरा चैप्टर जो है कंप्लीट हो चुका होगा। तो उसकी जितनी भी वैरायटी क्वेश्चन हो सकते हैं या जो भी टाइप हो सकते हैं वो अपन यहाँ करने की कोशिश करेंगे। तो देखो आगे मैंने यहाँ पे क्वेश्चंस लिख दिए हैं ऑलरेडी, 2 क्वेश्चंस लिखे हुए अपने पास। यदि राम की आय शाम की आय से 25% अधिक हो तो शाम की आय राम की आय से कितने प्रतिशत कम होगी। इफ सैलरी ऑफ राम इज 25% मोर देन श्याम, सैलरी ऑफ राम इज 25% मोर देन श्याम, देन हाउ मच परसेंट लेस देन द श्याम सैलरी फ्रॉम राम। तो राम की आय शाम की आय से, अगर राम की आय शाम की आय से 25% ज़्यादा है तो शाम की आय राम की आय से कितने प्रतिशत कम होगी। देखो सबसे पहले अपन करने के लिए क्वेश्चन में मैं यहाँ से एक ट्रिक बता दूंगा, वो करना है आगे। बट पहले ध्यान रखना कि राम और श्याम ऐसे अपन लिख देते हैं कि एक राम और श्याम अपने पास 2 आदमी हैं। तो सैलरी ऑफ राम इज 25% मोर देन सैलरी ऑफ श्याम। तो किसकी सैलरी ज़्यादा है? राम की सैलरी ज़्यादा है इन कंपैरिजन टू श्याम। जिससे कंपैरिजन हो रहा होता है उसको हम हमेशा 100 मानते हैं। तो मैंने इसको 100 अज्यूम कर लिया कि श्याम की जो सैलरी है वो 100 है। तो श्याम की सैलरी अगर 100 है तो इसके कंपैरिजन में इसकी सैलरी 25% ज़्यादा है। किसकी? राम की। तो इससे 25% ज़्यादा मतलब क्या होता है? प्लस कर दें अपन यहाँ पे। प्लस किया तो देखो 100 का 25%, 100 पे परसेंट भी उसके बराबर ही होगा नंबर के, यानी कि 100 का 25% 25 ही हो जाएगा। तो 25 ज़्यादा, इसका मतलब राम की सैलरी कितनी हो गई? 125। क्वेश्चन देखने में ऐसा लगता है कि अगर इसकी सैलरी 25% ज़्यादा है तो ऑब्वियस सी बात है कि इसकी सैलरी 25% कम होगी। बट ऐसा नहीं होता है, ये कंपैरिजन से ही चलता है। यहाँ जो बेस की बात होती है, जिससे कंपैरिजन कर रहे होते हैं, वो मैन होता है। पहले जब 125 ये है, 100 ये है, तो क्वेश्चन में कंपैरिजन शाम से किया गया कि राम की सैलरी शाम से का मतलब 100 से कंपैरिजन कर रहे हैं। अब क्वेश्चन में जो पूछा गया है वो ये पूछा गया है कि शाम की सैलरी राम से, अब कंपैरिजन किससे करना है? 125 से। तो अपन ऐसे नहीं कह सकते हैं कि डायरेक्टली ऐसे करते हैं कि राम की आय शाम की आय से 25% ज़्यादा है तो शाम की आय राम की आय से 25% कम होगी। ये नहीं होगा, क्योंकि यहाँ पे ये जो से वाली बात होती है बहुत इंपॉर्टेंट है। कंपैरिजन किससे हो रहा है वो बात इंपॉर्टेंट है। पहले इससे कंपैरिजन था, अब इससे कंपैरिजन। अब देखो करना कैसे क्वेश्चन में, ये हो गया अपना कि इसकी सैलरी 100 और इसकी सैलरी हो गई 125। तो अब लोग ये बताना है कि ये जो सैलरी है वो इससे कितने परसेंट कम है। पहले मैं ये निकाल लूँ कि कितना कम है। ये 100 है, ये 125 है, इससे 100 कितना कम होगा? 25। किसके रिस्पेक्ट में निकालनी है? इसके रिस्पेक्ट में। इससे करना है कंपैरिजन। तो इसकी सैलरी कितनी हो गई? 125। और परसेंटेज लाना है तो क्या कर दोगे? मल्टीप्लाई बाय 100। तो वो कट कर लूँ मैं। 25 से इसको कट किया 5 टाइम्स और 5 से इसको कट किया 20 टाइम्स, यानी कि 20%। तो देखो क्या हो रहा है कि राम की आय शाम की आय से 25% ज़्यादा है, पर शाम की आय राम की आय से 20% कम है। क्योंकि ये जो चेंज आया है वो चेंज इससे की वजह से है। पहले कंपैरिजन 100 से था, अब कंपैरिजन किससे है? 125 से। इसके लिए देखो एक बात, ये अपन करते हैं तो वेरी वेरी गुड। अगर ये समझ जाते हैं और ये अपने को करना है तो इसमें बड़ी बात नहीं है। और आगे के लिए एक ही मेथड होता है, ट्रिक होती है, तो ध्यान रखना। हम डायरेक्टली भी कर सकते हैं और वो फॉर्मूला होता है अपना परसेंटेज वृद्धि ऑब्लिक कमी डिवाइडेड बाय 100 प्लस माइनस वृद्धि ऑब्लिक कमी इंटू 100। अगर इंग्लिश में देखना चाहते हो तो अपन लिख सकते हैं परसेंटेज इंक्रीमेंट ऑब्लिक डिक्रीमेंट डिवाइडेड बाय 100 प्लस माइनस परसेंटेज इंक्रीमेंट ऑब्लिक डिक्रीमेंट। देखो यूज कैसे करना है देखना एक बार। क्वेश्चन जो होता है इस कैटेगरी में कि ये फॉर्मूला अपन कहाँ लगा सकते हैं, ये शॉर्ट ट्रिक जो है अपन कहाँ यूज कर सकते हैं, वो इस तरह से होता है। इसमें रिस्ट्रिक्शन है, इसलिए ये चीज समझना बहुत इंपॉर्टेंट है। क्योंकि कहीं जगह नहीं लगेगा, कहीं क्वेश्चन में नहीं लगेगा तो अपन इसको रट के ही कर लें, तो ऐसा नहीं होगा। अगर थोड़ा सा भी फ्रेमिंग चेंज हो गई क्वेश्चन की तो ये फॉर्मूला तो गलत आंसर देगा। बट अभी फिलहाल अगर यही क्वेश्चन है और यही फ्रेमिंग है तो अपन इसको यूज कर लेंगे, क्योंकि ये एडवांटेज हो गया कि सेम क्वेश्चन होगा तो मैं इतना सब नहीं सोचूंगा, मैं डायरेक्टली इसको यूज करके आंसर ला दूंगा।
तो देखो यहाँ पे क्या होगा अपने पास कि परसेंटेज वृद्धि या कमी की बात करनी है। स्टार्टिंग में राम की है क्या दे रखी, ज्यादा, अधिक, वृद्धि, वृद्धि हो गया अधिक का मतलब, और लास्ट में क्या पूछा गया है, कम। तो फिक्स रहेगा। अगर यहाँ वृद्धि दी है तो यहाँ कमी पूछेगी, यहाँ अधिक दिया है तो यहाँ कमी पूछेंगे। यानी कि ऊपर अगर स्टार्टिंग में अधिक दे रखा है तो नीचे लास्ट में क्या पूछेंगे, कमी। इंक्रीमेंट दिया है तो लास्ट में क्या पूछेंगे, डिक्रीमेंट। तो अपने को सीधा सा देखना है कितने परसेंट। अब यहाँ परसेंट देखना है, ज्यादा वाला कुछ नहीं देखना, अपने को डायरेक्ट देखेंगे कितना ज्यादा है, 25%। तो मैं यहाँ लिख दूंगा, देखो ऊपर लिख दिया मैंने 25 डिवाइडेड बाय 100, 100 की जगह 100। अगर क्वेश्चन में अधिक दे रखा है ज्यादा, इंक्रीमेंट, तो अपने को यहाँ पे प्लस साइन लेना है। और अगर क्वेश्चन में शुरू में कमी दे रखी होती तो अपन यहाँ पे माइनस साइन ले लेते। तो अभी क्या दे रखा था, ज्यादा, अधिक, तो मैंने यहाँ प्लस साइन ले लिया। तो प्लस साइन लिया और प्लस कितना है 25 मल्टीप्लाई बाय 100। तो वही चीज आगे देखो 25 अपॉन 125 इंटू 100। इसको सोल्व कर लेंगे अपन तो वापस से क्या आ जाएगा 20%। और क्वेश्चन में स्टार्टिंग में इंक्रीमेंट दिया है तो लास्ट में क्या पूछेंगे, डिक्रीमेंट। इंक्रीमेंट दिया है तो प्लस साइन लेना है। अगर क्वेश्चन में स्टार्टिंग में डिक्रीमेंट दे रखा है तो माइनस साइन लेना है और लास्ट में क्या पूछेंगे, इंक्रीमेंट। तो इसकी आगे कितनी कम होगी, 20% कम हो जाएगी। इसी को यूज करते हुए मैं ये क्वेश्चन करके दिखा रहा हूँ। अब देखो एक बात, चीनी के मूल्य में 40% कमी हो जाने से, देखो स्टार्टिंग में क्या दे रखा है, डिक्रीमेंट, कमी, और क्या पूछा गया है, चीनी के उपभोग में कितनी वृद्धि कर दी जाए, क्या पूछ लिया, इंक्रीमेंट। तो डिक्रीमेंट देखिए क्या पूछा गया है, इंक्रीमेंट। सवाल ये है समझने का कि चीनी का जो भाव है, जो शक्कर है, चीनी है अपनी, उसमें अगर 40% की कमी हो गई भाव में तो क्या होगा, ऑब्वियस सी बात है कि चीनी सस्ती आएगी, तो जो पहले खर्च हो रहा था वो खर्च कम होगा। तो क्वेश्चन ये कह रहा है कि अगर खर्च हम वही रखें, सपोज करो अपन एक महीने में 500 रुपए की चीनी खाते हैं, 400 रुपए की चीनी खाते हैं, और मैं ये चाहता हूँ कि मैं 400 रुपए ही खर्च करूँ अपनी चीनी पे, तो ऑब्वियस सी बात ये है कि मुझे चीनी का उपभोग जो है ज्यादा बढ़ाना पड़ेगा, चीनी हमें ज्यादा खानी पड़ेगी। तो क्या करोगे, ये पूछा गया है क्वेश्चन में कि अगर 40% डिक्रीमेंट हो गया है तो चीनी का उपभोग जो है वो कितने परसेंट बढ़ा दिया जाए ताकि खर्च जो है, एक्सपेंडिचर विल बी रिमेन सेम। इंग्लिश वाले सुन लेना, if sugar price is decreased by 40%, then how much consumption of sugar should be increased such that expenses remain same, खर्च वही रहे। तो सीधी सी बात क्या निकालनी है, वृद्धि, दिया क्या गया है, कमी। तो क्या लिखोगे, सबसे पहले ऊपर वृद्धि ऑब्लिक कमी, इंक्रीमेंट ऑब्लिक डिक्रीमेंट। तो मैंने क्या लिख दिया, 40 डिवाइडेड बाय 100, और मैंने क्या कहा, अगर कमी दे रखी है तो क्या लेना है, डिक्रीमेंट दे रखा है तो क्या लेना है, माइनस 40 मल्टीप्लाई बाय 100। सोल्व कर लेते हैं इसको आगे, ऊपर तो रहेगा 40, नीचे हो गया अपना 60 इंटू 100, 10 से 0 कट जाएगी, ये हो गया। देखो अगर 2 से भी कट कर ले तो ये फाइनली आ जाएगा 200/3%। 200/3 करोगे तो इसको लिख सकते हैं 66 प्लस 2/3%। मैं लिख सकता हूँ इसी को ही 66.666%। एक ही बात है ना। स्क्रीनशॉट ले लो, नोट कर लो, आगे क्वेश्चंस देखते हैं अपन इसके बाद। देखो आगे नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं अपन। क्वेश्चन में देखो लिखा हुआ है अपने पास, किसी परीक्षा में सीता ने 180 अंक प्राप्त किए परंतु वह 30 अंकों से अनुत्तीर्ण हो गई। परीक्षा का उत्तीर्णांक कुल पूर्णांक का 30% हो तो कुल पूर्णांक ज्ञात करना। इंग्लिश वाले सुन लेना। In an examination, Sita got 180 marks but failed with 30 marks. If passing marks of the exam was 30% of total marks, passing marks of the exam was 30% of total marks, then find total marks. बात समझना। देखो कि लैंग्वेज वाले जो क्वेश्चंस होते हैं बच्चे समझ नहीं पाते हैं, लैंग्वेज को ही पकड़ना है बस हम लोग। बाकी अगर एक बार लैंग्वेज समझ में आ गई कि सवाल क्या कहना चाह रहा है तो क्वेश्चन तो वैसे ही हो जाएगा। लैंग्वेज को चेंज भी करते हैं, कभी कभार घुमाते भी हैं। यही वो बेसिक वाला पार्ट है जिसको हम डायरेक्टली किसी न किसी, जैसे पहले अभी कोई फॉर्मूला लिखा था वो बता दिया जाता है, बुक्स में दे रखा है, उसको बच्चा याद कर लेता है और उसको ये समझ में नहीं आता कि सवाल क्या कह रहा है और करना क्या था, तो वो वहाँ पे जाके एग्जाम में वही चीज़ प्रॉब्लम करती है। तो इसलिए मैं कह रहा हूँ कि मैं बेसिक्स जो है वो मैं तुम्हें देना चाह रहा हूँ, तो इस चीज़ को जरूर समझो। वीडियोस बहुत सारे मिलेंगे तुम्हें, इस पे 1000 जगह पे ये वीडियोस हैं और यही क्वेश्चन है। बट जो बात मैं कहना चाह रहा हूँ वो बात समझ लो कि हमें अगर इस लैंग्वेज पे कमांड हो गई है तो हम यही नहीं SSC CGL तक का एग्जाम इस फॉर्मेट से क्लियर कर सकते हैं। हमें कोई ज़रूरत नहीं है उन सब चीज़ों को याद करने की,
उनको इतने हर सवाल के लिए एक अलग फॉर्मूला याद करना है, उससे बढ़िया हम केवल एक स्टेप याद कर लें, एक मेथड याद कर लें जो सारे सवालों में हम लगा पाएँ। वही होती है अप्रोच, और उसी को कहते हैं बेसिक कॉन्सेप्ट, जो वीक रह जाता है। तो देखो यहाँ से, परीक्षा में सीता ने 180 अंक प्राप्त किए परंतु वह 30 अंकों से अनुत्तीर्ण हो गई, तो परीक्षा का उत्तीर्णांक कुल पूर्णांक का 30% हो तो कुल पूर्णांक क्या होगा? पहली बात, जो परसेंटेज बनती है वो परसेंटेज हमेशा अपनी 100% में से बनती है शुरू से। तो परसेंटेज किसी की 80 बनती है, किसी की 70, किसी की 75, तो जो रिजल्ट आता है वो हमेशा 100% में से आता है। अब लोग क्वेश्चन में दे रखा है कि सीता कोई स्टूडेंट है, इस सीता ने इसको एग्जाम में, अपने को पता नहीं है एग्जाम कितने मार्क्स का था, बस ये पता है कि एग्जाम 100% मार्क्स का होगा। 400 का था, 700 का था, 500 का था, 800 का था, कितने मार्क्स का एग्जाम था वो हमें पता नहीं, और वही हमें बताना है। बट हमें ये पता है कि वो एग्जाम 100% का था पूरा। सीता ने एग्जाम में 180 अंक प्राप्त किए, कितने मार्क्स मिले इसको? 180। ये फेल कितने मार्क्स से हुई है? 30 मार्क्स से। तो इसका मतलब क्या हुआ कि अगर इसको 30 मार्क्स और मिल जाते हैं तो ये पास हो जाते। 180 मिल गए, कितने अंकों से फेल हुई है? 30 अंकों से। तो अगर इसको 30 मार्क्स और मिलते हैं, यानी कि टोटल इसके कितने मार्क्स आते हैं? 210। आए कितने? 180, फेल कितने से हुई है? 30 से। तो अगर 30 और मिल जाते हैं, 210 अंक आते अगर इसके, तो ये पास हो जाते। यही क्वेश्चन है, यही बात पकड़ने की थी कि 180 तो मिले हैं और 30 से फेल हो गई, यानी कि पासिंग मार्क्स उत्तीर्णांक कितने हो गए? 210 के बराबर। ये तो मार्क्स है, परसेंटेज अपने को दे रखी है कि जो उत्तीर्णांक या पासिंग मार्क्स हैं वो 30% के बराबर है। ये जो एग्जाम है इसमें उत्तीर्ण या पास होने के लिए टोटल मार्क्स के 30% अपने को लाने होंगे, और मार्क्स अपन निकाल चुके हैं कि 180 से मिले थे और 30 कम रह गए। तो 30 कम रह गए, अगर 30 और आ जाते तो 210 पे पास हो जाते। पासिंग मार्क्स जो है वो सवाल में दे रखे हैं किसके बराबर है? 30%। तो उस एग्जाम का 30% जो है वो 210 के बराबर है। अपने को निकालना है टोटल मार्क्स या कुल मार्क्स या टोटल मार्क्स निकालना है, कुल पूर्णांक निकालना है। तो कुल पूर्णांक निकालना है तो 30% 210 के बराबर है। तो 100% अगर मैं निकालता हूँ तो 210/30 इंटू 100, ये कैंसिल आउट कर ले अपन। इससे कैंसिल किया तो 7 टाइम्स 7 × 100 विल बी इक्वल टू 700। तो इस एग्जाम का टोटल मार्क्स जो है, कुल पूर्णांक किसके बराबर हो जाएंगे? 700 के बराबर। वापस सुन लेना, 100% टोटल मार्क्स से सीता को 180 अंक मिले, 30 से फेल हो गई, दोनों जोड़ के 210 जो है उत्तीर्णांक के बराबर हो गए, पासिंग मार्क्स के बराबर। ये मार्क्स है, परसेंटेज क्वेश्चन में दे रखी है, जो पासिंग मार्क्स है वो 30% के बराबर है, और मार्क्स जो है पर निकाल चुके हैं 210 के बराबर। तो 30% 210 के बराबर है, तो 100% कितने के बराबर होगा? 700 के। ये निकाल चुके हैं। देखो ऐसे आगे, ये सेम क्वेश्चन है, ये बहुत पहले जो एग्जाम्स होते थे 2-4 साल पहले, उनमें बहुत रिपीट होता था बार बार इसको चेंज करके। तो बहुत नॉर्मल सा क्वेश्चन है, इसमें बड़ी बात नहीं है। देखो एक बार, किसी चुनाव में जो इलेक्शन होते हैं अपने, उस इलेक्शन में 2 कैंडिडेट्स हैं, जैसे मान लो एक तो बीजेपी हो गया, एक कांग्रेस हो गया, कोई से भी 2 कैंडिडेट्स हैं। वो कैंडिडेट जो है, यदि जीतने वाले उम्मीदवार को 65% मत मिले हो तथा वह 2100 मतों से जीत गया हो, तो मतदान में कुल मतों की संख्या क्या होगी? दोबारा सुन लेना, कोई चुनाव था, उसमें 2 कैंडिडेट्स हैं, एक कैंडिडेट को 65% वोट्स मिले हैं, 65% वोट वाला जो कैंडिडेट है वो 2100 मतों से जीत गया है। तो अपने को ये बताना है कि मतदान में कुल कितने मत पड़े। इंग्लिश वाले सुन लेना एक बार, अगर कोई प्रॉब्लम हो तो देखो। इन एन इलेक्शन देयर वाज 2 कैंडिडेट्स, इफ winning candidate got 65% of votes and win by 2100 votes, then find total number of votes casted in election। तो हमें ये बताना है कि अगर वो जीत गया है 2100 मतों से, तो मतदान में कुल कितने मत पड़े। देखो एक बार वापस से वही बात, टोटल वोट्स जो होंगे वो टोटल मत कितने परसेंट के बराबर होंगे? 100% के। 2 कैंडिडेट्स मैंने ले लिए हैं, एक जीतेगा और एक हारेगा, सीधी सी बात है। ये फर्स्ट कैंडिडेट, ये सेकंड कैंडिडेट, इसका नाम रख दो, सपोज करो बीजेपी जीतने वाला, और ये कांग्रेस मान लेते हैं, यार क्वेश्चन में मेंशन्ड है कि ये जो विनिंग कैंडिडेट है, जीतने वाला जो कैंडिडेट है, उसको 65% वोट्स मिले, 65%। तो ऑब्वियस सी बात है बचे हुए इसको मिलेंगे, हारे हुए। तो 100 में से अगर 65 ये ले गया तो बचे हुए इसको मिलेंगे। इसको कितने मिल गए? 35%। 100 में से 65 गए तो 35% मिले। तो क्वेश्चन ये हो गया कि बीजेपी को 65 और कांग्रेस को कितने मिल गए? 35% वोट। जीतेगा जिसको ज़्यादा मिले। ये कितने परसेंट वोट से जीता है? 65 इसको मिले हैं, 35 इसको मिले हैं, कितने से ज़्यादा ये जीता है?
65 में से 35 को घटा दें, 65 में से 35 को घटाया तो ये जितने वोटों से जीतेगा वो आ जाएगा अपने पास। 65 में से 35 गया, इसका डिफरेंस ले लेंगे अपन, तो ये किसके बराबर हो गया 30%। ये 30% वोटों से जीता है, और ये जो 30% वोट है वो सवाल में 2100 के बराबर दे रखा है कि जो जीतने वाला कैंडिडेट है वो 2100 मतों से जीता है। तो प्रतिशत वाइज अगर मैं बात करता हूँ परसेंटेज वाइज, तो ये 30% वोट से जीता है, और अगर मतों वाइज बात करते हैं, वोट्स वाइज बात करते हैं, तो 2100 मतों से जीता है। तो इसका मतलब 30% जो है ये 30% किसके बराबर है, 2100 के। तो अपने को क्या निकालना था, टोटल वोट्स कास्टेड इन इलेक्शन, कुल कितने मत मतदान में पड़े। तो 30% 2100 के बराबर है, तो 100% किसके बराबर होगा, 2100 बटा 30 इंटू 100। वही कट करोगे, 30 से इसको काटा 7 टाइम्स, 70 बार कट जाएगा, और 70 इंटू 100 7000। तो जो इलेक्शन था, मतदान था, उसमें कुल 7000 वोट पड़े। एक बार नोट कर लो या स्क्रीन शॉट ले लो इसको। देखो आगे नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं। एक ही इस टाइप के क्वेश्चन होते हैं सॉल्यूशन वाले अपने। सवाल देखो क्या है, 6 लीटर नमक तथा पानी के विलयन में 30% नमक है। इन 6 लीटर सॉल्ट वाटर सॉल्यूशन देयर इज 30% सॉल्ट। यदि 1 लीटर पानी वाष्पित हो जाता हो तो अब नमक की प्रतिशत मात्रा क्या होगी। If 1 liter water is vaporized, then now find percent of salt in the solution। तो हमने क्या करना है, देखो क्वेश्चन में सीधा सा दे रखा है कि टोटल 6 लीटर जो है, इस 6 लीटर में सॉल्ट भी है और वाटर भी है, नमक भी है और पानी भी है, दोनों चीजें। सॉल्ट जो है वो सॉल्ट कितने परसेंट दे रखा है, 30%। तो मैं पहले ये निकाल लूँ कि 6 लीटर में से कितने परसेंट, तो सॉरी कितनी मात्रा में जो है नमक है। ये तो नमक है अपना, ये नमक और ये वाटर पानी। तो अपन ये फाइंड कर लें कि 6 लीटर में से कितना सॉल्ट है। तो सॉल्ट कितना परसेंट दे रखा है, 30%। तो मैं क्या कर लूँ, देखो 6 का सॉल्ट फाइंड कर रहा हूँ मैं, 6 का 30%, यानी कि आ गया 1.8 लीटर। तो सॉल्ट जो है वो अपना 1.8 लीटर इसमें हो चुका है। अब देखो जो भी रिमेनिंग होगा वो पानी होगा, ऑब्वियस सी बात है। अपने क्वेश्चन में दे रखा है कि जो टोटल 6 लीटर सॉल्यूशन था, इसमें से 1 लीटर पानी उड़ गया, पानी 1 लीटर वेपोराइज हो गया। पानी ही वेपोराइज होगा, सोल्ट वेपोराइज नहीं होगा, सोल्ट सॉल्यूशन में रह जाएगा। तो क्या होगा, सीधी सी बात है कि पहले टोटल सॉल्यूशन 6 लीटर का था, अगर इसमें से 1 लीटर पानी वेपोराइज हो गया तो अब जो सॉल्यूशन है वो कितने लीटर रह गया होगा, 5 लीटर। ये सॉल्ट है ना, 6 लीटर पहले था, तो अब 1 लीटर वेपोराइज हो गया, तो अब सॉल्यूशन कितने लीटर का रह गया, 5 लीटर का। और नमक जो है, नमक पहले भी 1.8 था और अब भी कितना है, 1.8। पहले जो परसेंट निकाल रहे थे वो 6 के रिस्पेक्ट में निकाल रहे थे, अब 1 लीटर पानी उड़ गया, तो सीधी सी बात है कि मात्रा जो है, कॉन्सेंट्रेशन जो है सॉल्ट की, वो कॉन्सेंट्रेशन बढ़ जाएगी। अगर अपन ज़्यादा पानी डालेंगे तो कॉन्सेंट्रेशन कम हो जाएगी, अगर इसमें से अपन ने उड़ा दिया पानी को तो कॉन्सेंट्रेशन जो है वो बढ़ जाएगी। तो पहले 6 लीटर में 30% कॉन्सेंट्रेशन थी, तो अब 5 लीटर में कितनी कॉन्सेंट्रेशन होगी। ये 5 लीटर टोटल सॉल्यूशन है, इसमें अपने को इसकी मात्रा देखनी है। तो इसकी मात्रा देखनी है तो 1.8 की परसेंटेज मात्रा देखनी है अपने को, किसके रिस्पेक्ट में, 5 के रिस्पेक्ट में। 5 इंटू 100, देखो जब पहले किसकी रिस्पेक्ट में थी, 6 के रिस्पेक्ट में, अब किसके रिस्पेक्ट में है, 5 के रिस्पेक्ट में। 5 से इसको कट किया तो ये 20 बार कट जाएगा, 20 इंटू 1.8 करेंगे तो 18 इंटू 2 36, यानी कि अब जो परसेंटेज मात्रा है वो 36% हो गई। तो बात समझने की है, देखो यही मैं कह रहा हूँ, पहले 6 लीटर सॉल्यूशन था तो कंसंट्रेशन कितने परसेंट थी, 30%, और अब 5 लीटर सॉल्यूशन है तो कंसंट्रेशन कितने परसेंट है, 36%। तो ये कह रहा हूँ मैं कि अगर पानी कम होगा तो कंसंट्रेशन बढ़ जाएगी, और पानी अगर ज़्यादा होगा तो कंसंट्रेशन घट जाएगी। सॉल्ट वाटर टोटल 6 लीटर, उसमें 30% सॉल्ट था, वो फाइंड कर लिया अपन ने। 1 लीटर वाटर वेपोराइज हो गया, तो यहाँ से 5 लीटर ही बचा, 1.8 लीटर का परसेंटेज विद रिस्पेक्ट टू 5 हमने फाइंड कर लिया। सेम क्वेश्चन देखो एक इस टाइप का, 20 लीटर अल्कोहल वाटर सॉल्यूशन, 20 लीटर पानी तथा शराब के विलयन में 25% शराब है। इन 20 लीटर सॉल्ट वाटर सॉल्यूशन देयर इज 25% अल्कोहल, तथा 5 लीटर शराब और मिला दी जाए तो अब शराब की प्रतिशत मात्रा क्या होगी। If 5 liter more alcohol is added into the solution, then find percentage of alcohol in new solution।
तो हमने अब शराब की जो है प्रतिशत मात्रा निकालनी। देखो मैं जो कह रहा था, पहले वाष्पित हो रहा था, वेपोराइज हो रहा था वाटर, इसका मतलब उड़ रहा था, तो कम हो रहा था पानी। अब क्या कर रहा हूँ मैं, देखो इसमें शराब जो है ज़्यादा बढ़ा रहा हूँ। ऑलरेडी मैं क्या कर रहा हूँ, शराब इंक्रीज कर रहा हूँ। तो देखो एक बार, एक तो है अल्कोहल, शराब प्लस वाटर, पानी, अल्कोहल प्लस वाटर, टोटल कितने लीटर सॉल्यूशन है, 20 लीटर। इसमें क्वेश्चन में ऑलरेडी दे रखा है कि 25% शराब है, तो मैं अल्कोहल फाइंड करना है मेरे को, तो मैं 20 का कितना परसेंट फाइंड कर लूँ, 25%, और अपन इसको फ्रैक्शन वाइज कह सकते हैं 1/4। कट कर लो, देखो यहाँ से 25 से 4 बार, 4 से 20 5 बार, यानी कि अभी जो सॉल्यूशन है उसमें 5 लीटर शराब प्रेजेंट है। 20 लीटर में कितनी शराब है, 5 लीटर। अब मैंने क्या किया है, 5 लीटर शराब और मिला दी। क्या किया है मैंने, 5 लीटर शराब और मिला दिए। तो 5 लीटर शराब मिलाओगे तो देखो जो पहले 20 लीटर था सॉल्यूशन, वो 5 लीटर मिलाया मैंने, तो इससे कितने लीटर सॉल्यूशन हो गया, 25 लीटर का तो अपना हो गया सॉल्यूशन 20 लीटर की बजाय। पहले 20 लीटर था, 5 लीटर और मिल गया, तो सॉल्यूशन तो दोनों मिल जाएंगे, उसमें तो पानी भी मिल जाएगा और शराब भी मिल जाएगी। तो 25 लीटर का तो हो गया सॉल्यूशन। और शराब जो थी पहले कितने लीटर थी, 5 लीटर, और मैंने क्या किया, इसमें 5 लीटर अल्कोहल और मिला है, जो अपन यहाँ पे भी ऐड किया और यहाँ पे भी ऐड करूँगा, क्योंकि इस शराब की तो मात्रा अपने को निकालनी। तो अल्कोहल कितने लीटर हो गया, 5 तो पहले का, और 5 अभी अपन ने बाद में मिला दिया, यानी कि 10 लीटर जो अल्कोहल है उसका कॉन्सेंट्रेशन मुझे निकालना है, कितने, किसके रिस्पेक्ट में, 25 लीटर में। तो मैंने दिया 25 इंटू 100, 25 से कट किया 4 टाइम्स, 4 इंटू 10 विल बी इक्वल टू 40%। पहले 25% कॉन्सेंट्रेशन थी, अब कॉन्सेंट्रेशन बढ़ के कितनी हो गई, 40%। यहाँ से करना है क्वेश्चन जो है, सारे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन जो है मैंने करवाए हैं, मतलब आज भी कल भी, अभी तो चलेगा परसेंटेज टॉपिक, तो जितने क्वेश्चंस मैं करवा रहा हूँ वो सारे आप लोग बड़े ढंग से करें, और इन पे बेस्ड जो भी क्वेश्चन रटना नहीं है, एक भी सवाल अपने को एक अप्रोच बनानी है, और उस अप्रोच के अकॉर्डिंग ही अपन सारे क्वेश्चन कर पाए। तो जितने करवाए जा रहे हैं उनको तो आप तरीके से उसको समझो सारों को, और उसके बेसिस पे ही अपन करते जाएंगे। तो आज के लिए इतना ही, फिर आगे नेक्स्ट जो भी है तो बहुत बचे हुए क्वेश्चन तो करेंगे, बाकी अपन करते जाएंगे। और जो भी लोग नए हैं चैनल को लाइक और सब्सक्राइब जरूर करें। थैंक यू सो मच।